अनबॉक्सिंग वीडियो लेके आया हूँ आप लोग के लिए। जो ये मेरा पास है Zibronics 500 स्पीकर, ये जो मैंने ऑनलाइन से लिया हूँ, ऑफर में लिया था। एक्चुअली में इसका प्राइस जो 2500 था, मैंने 4000 में लिया हूँ ऑफर में ऑनलाइन से। तो अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं, तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो दो ऑनलाइन से मंगाया था, एक जो यहाँ में ये जो दोस्त के लिए ये स्पीकर जो दोस्त के लिए चाहिए बोला था, तो इसलिए दोस्त के लिए मंगाया था। और ये जो मैं अपने खुद के लिए मंगाया था, ये जो मैं अनबॉक्सिंग करके देख चुका था, जो इसका साउंड जो बेस बहुत तक रहे, साउंड थोड़ा कम है। पार्टी स्पीकर के लिए तो एकदम परफेक्ट है ये जो Zibronics स्पीकर जो हम लोग अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं आप लोग अभी। और वीडियो को प्लीज लास्ट तक देखना। ये सिर्फ है ये जो है जो एयरफोन जो मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं, जो ये क्या जो एयरफोन का जो है तार, एयरफोन का सिम ये मिलते हैं। और उसके साथ चार्जिंग केबल, चार्ज करने का तार दिया है हमें, देख सकते हैं लोग। तो ये जो कुछ काट दिया है हमें, और इसका सेफ्टी के लिए ये जो दिया है, इसका साइड बनाते हैं। और अंदर कुछ नहीं है, बस इतना है। है देखो डिजाइन जो मेरे लिए तो ठीक है, सब कुछ अच्छा है। आप लोगों को कैसे लगा कमेंट में लिख दीजिए। तो इसका साउंड चेक करते हैं थोड़ा सा, प्लीज ऑन कर दिए। Zibronics for life. Bluetooth mode. Zeb-sound Feast 500 is now connected. देखो ये, और इसका लाइट ऑफ ऑन भी कर सकते हैं, तो इसको चेक करते हैं। साउंड पूरा फुल करके रखा है, इसका फुल करते हैं, कितना तगड़ा आते दिखते हैं। Max volume. साउंड बेस बहुत तगड़ा है, इसका साउंड थोड़ा कम है। पार्टी स्पीकर के लिए तो एकदम परफेक्ट है। और मैंने बोला था अलग वाला लिया बोल के, जो एक जो दोस्त के लिए लिया था, तो इसको भी पहले खुल लेता हूँ। दोनों कनेक्ट करके बाद में हम लोग को साउंड चेक करके सुना दिया हम लोग को, बेस कितना आते, साउंड कितना कम आते हैं। तो चले चलते हैं। अभी हम लोग लेके आया साउंड चेक करने के लिए छत का ऊपर, और एक जो इधर है तो उसका पास है। दोनों कनेक्ट करके साउंड चेक करते हैं, एक इधर है एक इधर है, दोनों कनेक्ट करके दिखाते हैं। उसको ऑन करते हैं पहले। Zibronics for life. इसको ऑन करते हैं। Zibronics for life. Bluetooth mode. इसका भी कनेक्ट कर लिया मोबाइल में। अभी हमें इसको ये जो कनेक्ट करते हैं दोनों साथ में, ये दोनों इसको कनेक्ट करते हैं। AWS connected. दोनों हो गया है देखो कनेक्ट। अभी लगाते हैं गाना बेस वाला, Max volume. तो इसका भी करते हैं। Max volume. अभी दोनों फुल है, अभी देखते हैं।
देखो